तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे पिछली वीडियो से अपना ड्राइव कफ के बारे में कि कौन सी दवाई उसमें होती है। अब आज की वीडियो में हम बताएंगे कि वेट कफ, अगर बलगम वाली कफ आ रही है तो उसके लिए कौन सी सही रहेगी। सबसे पहले साल्ट की बात करते हैं। लीवोसल्बुटामोल साल्ट होएगा जिसमें वो प्रॉपर बलगम निकाल लेगी अपना लीवोसल्बुटामोल। वो इसकी डोसेज 12 साल से ऊपर की 7 से 8 ml होती है, 3 टाइम भी ले सकते हैं। और इसके अलावा कौन सा साल्ट 300 निकालता है, टर्ब्यूटालाइन, ये होता है टर्ब्यूटालाइन और ब्रोमैक्सिन और मेंथल। ये कूलिंग इफेक्ट भी है, मेंथल कूल करता है। ये अपना फेमस ब्रांड होगी प्रोजिडेक्स एलएस वोकार्ड की, ग्लेनमार्क की एक्सकोरिल प्लस, प्रोजिडेक एसएफ अगर किसी को शुगर है, अगर शुगर फ्री ही आई जाती है प्रोजिडेक एसएफ, लिवलिन प्लस बच्चों के लिए, प्रोजिट ये भी, एस्कोरिल एसएफ ये भी शुगर फ्री, टस्क ट्यू एक्स प्लस और टस्क ट्यू एलएस ये सभी की है। एक बार डॉक्टरी कंसल्ट जरूरी है, बाकी ऐसे नहीं होंगे डायरेक्ट लें। पर ये फेमस ब्रांड है जिनसे